गुरुजी, आज के इस अंक में हम बात करेंगे खांसी को लेकर। हालांकि खांसी के कई प्रकार होते हैं, लेकिन आज जिस प्रकार के बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो है बलगमी खांसी। यानी खांसी के दौरान लिक्विड हमारे शरीर से निकलता है और गले में बहुत ज़्यादा खराश होती है, जिस वजह से दर्द भी कभी कभी उत्पन्न होता है और वो अन्य हिस्सों पर भी जाकर नुकसान पहुंचाता है। तो सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा, आखिर ये जो बलगम वाली खांसी होती है ये उत्पन्न होती क्यों है? देखिए, बलगम खांसी होने का एक कारण नहीं, इसके भी कई कारण हैं। जैसे आप खाना खाते समय या खाना खाने के घंटे डेढ़ घंटे बाद ठंडा पानी पी लेते हैं, तो जो चिकनाहट आपकी अंदर गई थी वो आपके फेफड़ों में, सांस की नाली में, खाने की नाली में और लीवर पे ऐसे चिपकती है जैसे पानी पे काई जमती है, और यही जाके बलगम बनता है। अब आप मैदे की चीज़ें खा रहे हैं तो उसका बलगम बनेगा, आप ठंडी चीज़ खा रहे हैं तो उसका ज़्यादा बलगम बनेगा। अब जैसे जैसे आपकी ऑक्सीजन कम होती जाएगी बलगम बढ़ता जाएगा। अभी आपने कोई गर्म चीज़ खाई है, बाद में ठंडी चीज़ खा ली, बलगम बनेगा। अब बलगम जब ज़्यादा बढ़ जाता है तो ना तो आदमी रात को सो सकता है, 10 दिन में काम कर सकता है। जैसे कुत्ता जीभ निकाल के सांस लेता रहता है, ऐसे नाक से भी सांस नहीं आता, मुंह से ही सांस लेना पड़ता है। और रात को नींद आ जाए तो खराटे लेता, नाक से सांस नहीं आता। ये बलगमी खांसी की एक बहुत बड़ी विशेषता है। परंतु जो उपचार अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यदि आप इसको ध्यानपूर्वक सुनते हैं, समझते हैं, लिख करके रखते हैं, तो जिस दिन आप इस उपचार को करेंगे उस दिन पूरी रात आराम से सोएंगे, आपको खांसी नहीं उठेगी। आपका बलगम ऐसे समाप्त होगा जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। परंतु ये क्रिया आपने दिन में 3 बार करनी, सुबह खाली पेट, दोपहर को खाना खाने के 1 घंटे बाद, रात को सोने से पहले। आप 100 ग्राम छोटा छोटा प्याज काट कर रख लें। अब इसको आप आधा किलो पानी में धीमी आंच पे इतना उबालें कि आपके पास सिर्फ 100 ग्राम पानी रह जाए। 400 ग्राम पानी आपका सूख जाए। अब इसको नीचे उतार के छान लें। प्याज को खाना चाहे खाएं, ना खाना चाहे कोई जरूरी नहीं। अब ये पानी 15 डिग्री गर्म रह जाए तो इसको पीने में आपने आधा घंटा लगाना, बिल्कुल सिप सिप करके पीना। तो जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती, ऐसे सांस की नाली का और फेफड़ों का जो बलगम है वो प्याज का उबाला हुआ पानी उसको ऐसे नष्ट करेगा जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। अब ये रात को बड़े आराम से सोएगा, सुबह जब उठेगा तो अपने आप को बड़ा हल्का महसूस करेगा। परंतु उस टाइम उठते ही फिर यही क्रिया दोबारा दोहरानी पड़ेगी। या तो आप ऐसा करें कि अपनी घड़ी पे अलार्म लगा लें। आप ठीक 3 बजे प्याज रात को काट के रख लें और पानी में डाल के ढक के रख दें। 3 बजे उसको धीमी आंच पे रख दें और अपने फिर सो जाएं। 4 साढ़े 4 बजे वो आपका 500 ग्राम का पानी जो है वो आपका 100 ग्राम ही बचेगा। उठ करके उसको नीचे उतार दें। नीचे उतार के अपना दांतन कूड़ा करना करें, ना करना ना करें, पेशाब वगैरह आता तो करके आएँ। उस पानी को छान के जैसे दूध को फेंटते ऐसे 2-3 गिलासों में फेंट लें
तो आपका पानी का टेम्परेचर ज़्यादा से ज़्यादा 15 डिग्री रह जाए, उसके पीने में आप आधे घंटे का टाइम लगा दें। उसके बाद आप लोन बलोन जितना कर सकते उतना करें। फिर बाद में आपको टट्टी साहब आकर वो कर आए। फिर उसके बाद आके कपाल भाटी, भस्त्रिका, अग्निसार, उज्जयी, ब्रह्मणी, कुंभ के सारा करें। और फिर आपके पास टाइम है तो लोन बलोन फिर करें। आप देखेंगे कि एक ही दिन में आपको कम से कम 35 से 40% आराम मिल जाएगा। परंतु ये क्रिया आपको कम से कम 1.5 महीना लगातार करनी है, तब आपका रोग जड़ से कटेगा। जब किसी का बलगम शरीर में बढ़ जाता तो खून के अंदर इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। फेफड़ों का तो आपका सांस की नाली का तो हफ्ते में बिल्कुल साफ हो जाएगा, परंतु जो खून के अंदर है उसको जब तक ऑक्सीजन पूरी नहीं मिलेगी वो साफ नहीं होगा। और आपने थोड़ी सी लापरवाही की तो दोबारा हो जाएगा। तो एक ध्यान रखें कि रात को ठीक 9 से 10 के अंदर सो जाएं, सुबह 4 बजे उठ करके ये कार्य प्रतिदिन करना है। और रात को जो मैंने पानी का आपको बताया कि पानी में रख लें और सुबह 3 बजे उठ के गैस पे रख दे, या जो भी आपका साधन है जलाने का उस पर रख दे। 4 साढ़े 4 1.5 घंटा जब वो उबल ले धीमी आंच पे, तो वो 500 ग्राम का 100 ग्राम बचता है। फिर उसको नीचे उतार के ऐसे हो जाता है 15 डिग्री ठंडा तो ठीक है, नहीं तो 2 गिलास में फाँट करके उसको ठंडा कर लें। जब 15 डिग्री गर्म रह जाए तो पीने में आधा घंटा लगाएं, उसको बिल्कुल सिप सिप करके पीना है। जैसे आस्ता आस्ता अंदर जाएगा तो जैसे लोहे के जंग को गर्म पानी में तेजाब डाल के लोहे का जंग उससे उतर जाता है, लोहा चमक जाता है, ऐसे सांस की नाली और फेफड़े साफ होते हैं। फेफड़े ऑक्सीजन पूरी लेते हैं, दिल को ऑक्सीजन पूरी मिलती है, खून साफ होता है तो रोग दिन दुगने रातें चौगुनी कटता है।